Hi, how are you guys? Uh, these are the Greenland fields. Yes, of course. Why not? हम कहाँ जा रहे हैं? Greenlands. ये है सरसों। सरसों की फसल है और सर्दियों के मौसम में इतने प्यारे प्यारे फूल सरसों के ऊपर लगते हैं, येलो कलर के। आज अजलान को हम घुमाने आए हैं फील्ड्स। अजलान भाई, घूम रहे हो आप? अच्छा, खेतों में घूम रहे हो? हाँ, ये साग है अजलान, इसको खाते भी हैं। इस तरह इस तरह ये पक्को है। ये डंडियाँ खाते हैं इसकी। खाते ये खाते हैं, खाते ये डंडी खाते हैं। ये अजलान को घास खिला रहे हैं। बोला खाओ, गाँव आए हो घास फूस भी खाओ।